अच्छा जी, ये क्या चीज़ है जनाब? ये तो है टेलीफोन, वो जो आपके मोबाइल सेल होते हैं उसका, ये उसको आप चार्जिंग के लिए कोई एक जगह होनी चाहिए, इस वजह से पीछे इसके स्टिकर लगा हुआ है, ये आप रिमूव करके इसको वॉल पे लगा देंगे। इसमें ऑप्शन दिए हुए हैं स्क्रूज़ के भी, तो आप स्क्रू के ज़रिए भी लगा सकते हैं। ये आपको 150 रुपये में मिल जाएगा। और अच्छा, अब ये जो है ना, ये जो चीज़ें इसमें से निकल रही है, इसका ताल्लुक इससे कुछ भी नहीं है। ये जो है आपने देखे होंगे आजकल दिखा रहे हैं वो वॉल पे हैंग करने के लिए, ये एक नॉब बना हुआ है जिसमें आप सीनरी वगैरह हर चीज़ हैंग कर सकते हैं। इसको बस आपने दीवार पे चिपका देना है और इस नॉब में आप कुछ भी हैंग कर सकते हैं। तो ये बहुत ही यूज़फुल चीज़ है। और ये आपको ये 30 रुपये में एक मिल जाएगा। तो ये आप ऑर्डर कर सकते हैं अगर आप ऑर्डर करना चाहते हैं। और ये 150 रुपये में मिल जाएगा आपको फ़ोन रखने का। आराम से आप इसमें फ़ोन रखें, नीचे से देखें वायर निकल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं, आप जाके कहीं और से ले भी सकते हैं और ये आप ऑर्डर भी कर सकते हैं। लेकिन ऑर्डर करने के लिए आपको मुझे कमेंट करना पड़ेगा। कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें। आपको नहीं चाहिए तो अपने रिश्तेदारों में किसी को पहुंचा दें। ये बहुत ही यूज़फुल चीज़ है। आप किचन में लगा लें, आप अपने रूम में लगा लें। मुझे ये चीज़ बहुत पसंद आई, इसलिए मैंने बहुत सारी ले ली।